कहते हैं शब्दों में ताकत होती है और ये शब्द कागज पर उतरने के लिए उंगलियों के ताल और लोहे की खनक का इंतजार करते हैं। ये कहानी है टाइपराइटर की, एक ऐसे साथी की जिसने शब्दों की दुनिया के तौर तरीके ही बदल दिए। 19वीं सदी दुनिया बदल रही थी, लेकिन लिखना अभी भी धीमा था, आसमान था और थकाने वाला था। ऐसे में एक आदमी क्रिस्टोफर लैथम शॉल, एक अखबार के एडिटर, सोचते हैं कि क्या लिखने का कोई बेहतर तरीका हो सकता है। शॉल्स और उनके साथी कई महीनों तक प्रयोग करते रहे। पहले अक्षर उल्टे छपते, कहीं चाबी अटक जाती तो कभी कागज फट जाता, लेकिन हर असफलता उन्हें एक कदम आगे की ओर लेके चली गई। फिर 1868 में अखबार का जन्म हुआ, दुनिया के पहले व्यवहारिक टाइपराइटर। इसी के साथ सामने आया वो लेआउट जिसने आज भी हमारे कीबोर्ड में अपनी जगह बना रखी है, पोएट्री। ये लेआउट असल में तेजी से टाइप करने के लिए नहीं, बल्कि टाइप की रफ्तार को धीमा करने के लिए बनाया गया था, ताकि टाइप की गई आधी से ज्यादा चाबियां आपस में उलझे नहीं। जैसे ही टाइपराइटर बाजार में आया, उसने दफ्तरों की तस्वीरें बदल दी। पहली बार ऐसा हुआ कि महिलाएं बड़ी संख्या में काम करने लगी और टाइपिस्ट बनी। ये मशीनें सिर्फ अक्षर ही नहीं छाप रही थी, ये आने वाले समाज की भूमिकाएं भी कर रही थी। एक मजेदार बात तो ये है कि पोएट्री ही दुनिया का सबसे ज्यादा इस्तेमाल करने वाला कीबोर्ड है। हालांकि इसे बनाने का असली कारण तो मशीनें जाम ना हो इसलिए इन्वेंट किया गया था। अब आप इस पर क्या सोच रखते हैं और आपका सबसे ज्यादा इस्तेमाल करने वाला कीबोर्ड कौन सा है? हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें THF टॉक और फॉलो करें THF वर्ल्ड।